फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगा इस M2 फिटनेस बैंड की अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, मैंने इसको अमेज़ॉन से मंगाया है। इसके बॉक्स पे ये इस बैंड की फ़ोटो है, देखो इसकी फ़ोटो, ये सारे इसके फीचर्स और इसके और कलर्स हैं जो आप अलग से ले सकते हैं। ये बीच में तो एक बैंड आता ही है और वैसे इनके साइड वाले आप कलर्स चूज़ करके ले सकते हैं। और ये है इसका बॉक्स। तो आइए हम इसको खोलते हैं। थोड़ा नीचे से खुलता है, तो ये इसके अंदर है, ये बीच में वॉच और ये रहा इसका इंस्ट्रक्शन मैनुअल, यूज़र गाइड। तो ये इसके पीछे इसके चाइनीज़ में है और ये है इंग्लिश में। ऐसे इसे कोई ज़्यादा पढ़ता तो है नहीं, कोई नहीं, हम पढ़ लेंगे। और ये है ये है QR कोड, इससे आप इसकी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर, ऐप स्टोर पर। चलो फेंकते हैं इसको। और दोस्तों, ये है इसका चार्जर, ये इसका बैंड रबड़ का है, थोड़ी हार्ड क्वालिटी, ये दब भी नहीं रहा है सही से। इसको रखते हैं साइड में। और ये हमारा छोटू ट्रैकर। ये है दोस्तों, मेरे ख्याल से अभी चल रहा होगा। हाँ, ये इसकी टच स्क्रीन है। कई लोग सोचते हैं फिंगरप्रिंट है, पर ये नहीं चल रहा। तो हम इसको करेंगे ऑन, इसको प्रेस करके रखेंगे, ये चल गया। यूहू, सही है भैया, वाह, सीधा चल गया, बढ़िया है ये ट्रैकर तो। और ये बंद हो गया। अब हम ये फिर आगे, ये इसके सारे प्रोग्राम्स हैं। तो ये पहले दिखाता है टाइम, ये टाइम दिखा रहा है। इसके क्लिक करने के बाद ये बंद हो गया था। ये करने के बाद ये स्टेप्स दिखाता है, ये दिखा रहा है 3026 स्टेप्स। और उसके बाद डिस्टेंस, ओ नो, अरे बिगड़ गया, स्टेप्स और डिस्टेंस 2.8 किलोमीटर। कैलोरी, हमने कितनी कैलोरी बर्न करी है, 180 कैलोरी। हार्ट रेट, तो दोस्तों ये देखो, इसके पीछे लाइट जल गई। ये साइड में 2 लाइट है, बीच में एक सेंसर है। तो मैं इस पर रखता हूँ, अभी थोड़े टाइम लगाएगा बताने के लिए। भैया इतना छोटा ट्रैकर है, टाइम तो लगाएगा ही, इतनी जल्दी बताएगा। हाँ, ये दिखा रहा है 90। अब इसके बाद है ब्लड प्रेशर में भी ऐसी लाइट जलती है। लगाते हैं, देखते हैं कितना ब्लड प्रेशर है। अरे आजा भैया, बड़ी देर लगा दी। 100 है। और इसके बाद बैटरी, इसके बाद मेरे ख्याल से डाइट चार्ट है, मैक एड्रेस, वही है, मुझे लगा डाइट चार्ट है। और ये है, ये इसके सारे प्रोग्राम्स हैं। ये टच स्क्रीन, जो MI बैंड 3 है उसमें एक ऐसा बटन भी है और ऐसे टच वाला ऊपर नीचे। और भैया है भी इतना महंगा। तो ये मेरा है छोटू ट्रैकर। अब ये लगेगा बैंड, ये बैंड में ऊपर से लगाऊंगा मैं इसे। लग नहीं रहा, कैसे लगेगा? हाँ, लग गया, ये रहा, पीछे से टाइट हो गया। और हाँ दोस्तों, ये ट्रैकर, ये पूरा बैंड वाटर प्रूफ है। ओ दोस्तों, मैं एक चीज़ तो भूल ही गया, इसको चार्जर में लगाना। ये रहा चार्जर, ये इसके 2 पॉइंट हैं, ये 2 यहाँ फिक्स हो जाते हैं ऐसे, ये फिट हो गया।
और ये जो है USB पोर्ट, आप इसे अपने एंड्रॉयड चार्जर में लगा सकते हैं। ये था। एंड्रॉयड मिनी कोई से चार्जर में लगा, एंड्रॉयड फ़ोन चार्जर ये था। और उसका बैंड भी अच्छा है, अच्छी क्वालिटी का है। और दोस्तों अब इसकी आई ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात। तो देखो वो पड़ा है बेचारा, हमने उसे फेंक दिया था। तो ये है, तो इसके लिए एक ऐप है योहो स्पोर्ट, और आप इसे ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर पर डाल के कर सकते हैं, या फिर कैमरे से इसको स्कैन कर देखो योहो स्पोर्ट। तो उसके बाद ये हमें दिखा देता है हमारे स्टेप्स वगैरह। एक तो इसमें रहते हैं बैंड में हमारे, ये ट्रैकर में, और एक हमारे फ़ोन में रहते हैं। तो अब हम आपको इसे पहन कर दिखाते हैं, पहन के कैसा लगता है। भैया भैया इतना पैसा खर्च कर भैया, अरे यार क्या हो गया, मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है पहनने में। ज़िंदगी में पहली बार ऐसा पहन रहा हूँ।